السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ذاقت حيلة أدركني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدد پیدا فرمایا اور پیدا ہونے کا فخر عنایت فرمایا الحمدللہ یہ فخر رشک میں نکلا مزید کرم ہوا کہ قرآن جیسی نعمت سے وابستہ فرمایا اولیاء اللہ کے دامن سے وابستہ فرمایا اور تجدید ایمان کے لیے ہمیں جمع فرمایا ان شاء اللہ ہم اللہ تعالیٰ کی مدد سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رسالت کے فیضان سے اولیاء اللہ کی ولایت کے فیضان سے دین سیریز کا جو 16th لیکچر ہے ایمان کی اہمیت اس کی تعلیمات کا دور آئیں گے ان شاء اللہ. اللہ تعالیٰ سورہ حج آیت نمبر 1 اور آیت نمبر 2 میں فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونہ تذهل کل مرضعۃ عما ارضعت وتذوق کل ذات حمل حملها وترى الناس سکارى وما هم بسکارى ولكن عذاب الله شدید. صدق اللہ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگوں اللہ تعالیٰ کا تخوا اختیار کرو، اللہ تعالیٰ سے پرہیزگاری اختیار کرو اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو. ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، جو قیامت کے دن کا زلزلہ ہے وہ بہت عظیم شے ہے، بہت بڑی چیز ہے. اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے کہ جو زلزلہ ہوگا قیامت کے دن وہ بہت عظیم، جو اللہ تعالیٰ خود جس چیز کو عظیم بولے اس کا اندازہ آپ لگائیں کتنی عظیم شے ہوگا. اللہ تعالیٰ اس کو مختلف الفاظ میں قرآن میں بیان فرمایا، کہیں فرمایا الخاریہ تم الخاریہ، کہیں فرمایا اذا زلزلت زلزلت ارض زلزالہا، کہیں فرمایا الحاقہ تم الحاقہ. تو یہ کس واقعے کی بات ہو رہی ہے؟ جب دوسرا سور پھونکا جائے گا اور لوگ خبروں سے اٹھیں گے، اس واقعے کی بات. ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، کہ قیامت کے دن کا جو زلزلہ ہوگا بڑی عظیم شے ہوگا. اس دن کیا ہوگا؟ دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یوم ترونہا تذهل کل مرضعۃ عما ارضعت، کہ اس دن تم دیکھو گے کہ ہر دودھ پلانے والی اپنے بچے کو بھول جائے گی. کیونکہ ماں کی محبت اولاد سے بہت زیادہ ہوتی ہے، اور خاص طور پہ جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے، دودھ پیتا بچہ ہوتا ہے، اس سے ماں کی محبت بہت زیادہ ہوتی ہے. انسان تو انسان، جانور میں بھی مطلب جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کی مائیں مادائیں اتنی محبت کرتی ہیں. ہم نے دیکھا ہے چینلز پہ اکثر کے اپنے بچے کو بچانے کے لیے خود جانور کا شکار ہو جاتی ہے، شیر کا بھیڑے کا شکار ہو جاتی ہے، خود پانی میں کود جاتی ہے. ایک ہرن جو ساری زندگی شیر سے بھیڑے سے بھاگتی رہی، وہ اپنے بچے کو بچانے کے لیے خود شیر کے سامنے آ جاتی ہے. یہ محبت ہوتی ہے جبکہ بچے چھوٹے ہوتے ہیں. تو ہر دودھ پلانے والی، یہاں پر انسان کی بات نہیں، ہر مادہ کی بات ہو رہی، ہر دودھ پلانے والی اپنے بچے کو بھول جائے، اتنی شدت ہوگی. یعنی کہ کسی کو کسی کا علم ہی نہیں رہے گا، کسی کی پرواہ نہیں رہے گی، حتیٰ کہ ماؤں کو اپنے دودھ پیتے بچوں کی پرواہ نہیں رہے. اتنا مطلب ایسا ہولناک منظر ہوگا. اور اس کے بعد کیا ہوگا کہ وتذوق کل ذات حمل حملہا، اور ہر عورت کا حمل گر جائے، ہر حمل والی عورت اپنا حمل گرا. اتنا ٹینشن والا عالم ہوگا، اتنا خوف زدہ عالم ہوگا کہ ہر حمل والی عورت اپنا حمل گرا دے گی. وترى الناس سکارى وما هم بسکارى، اور لوگوں کو دیکھو گے کہ وہ نشے کی حالت میں نظر آئیں گے. نشے کی حالت میں جیسا آدمی کے پیر نہیں جمتے، مطلب بے ہوش کے عالم میں رہتا، اس کو کسی کا پرواہ ہی نہیں رہتی، وہ کسی کی مطلب آزو بازو والے کی اس کو پتہ ہی نہیں رہتا کیا ہو رہا، خود کے ساتھ کیا ہو رہا ہے پرواہ نہیں رہتی اس کو، اتنا مطلب وہ بے سدھ ہو جاتا ہے نشے کی حالت. تو لوگ ویسا نظر آئیں گے اس دن. وما ہم بھی سکارا، حالانکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے، لیکن کیفیت ایسی ہوگی کہ دیکھ کے لگے گا کہ وہ نشے میں ہے. کیوں ہوگا یہ؟ ولکن عذاب اللہ شدید، کیونکہ اس دن اللہ تعالیٰ کا عذاب بڑا شدید ہوگا. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرمائے مالک یوم الدین، میں مالک ہوں قیامت کے دن کا. کیوں؟ ہم جو کافر ہیں منافق ہیں، وہ تو منکر ہیں، وہ تو انکار کر دیا قیامت کے دن کا، لیکن ہم انکار نہیں کریں گے، لیکن ہم غافل ہیں. تو جب کافر مشرک دیکھیں گے کہ آ گیا وہ دن جس کا وعدہ کیا گیا تھا، اب عذاب ہی عذاب ہے، تو حالت ایسی ہو جائے گی جو تین اللہ تعالیٰ بتائے کہ ہر دودھ پلانے والی اپنے بچے کو بھول جائے گی، ہر عمل والی عورت اپنا حمل گرا دے گی، اور تمام لوگ نشے کی حالت میں نظر آئیں گے. کیونکہ ان کو پتہ چل گیا اب آنے والا جو اللہ تعالیٰ نے بتایا تھا اپنے پیغمبروں کے ذریعے سے، وہ دن آ گیا ہے. تو منکر بھی دیکھ لیں گے، اور جو ہم جیسے لوگ ہیں جو غفلت میں، وہ بھی دیکھ لیں گے کہ ہم نے کوئی تیاری نہیں کی. تو اس وجہ سے ایسی کیفیت ہوگی کہ اس دن اللہ تعالیٰ کا عذاب جو ہے نا بہت شدید ہو.
तो वो अजाब को देख के ये कैफियत पैदा हो जाएगी इंसान। तो अगर हम तैयारी कर रहे हैं तो हमारे अमल से पता चलना चाहिए, क्योंकि अगर कोई भी इंसान किसी चीज़ की तैयारी करता है तो पता चल जाता है कि फलानी चीज़ की तैयारी हो रही है। अगर एक शख्स चाहता है कि मैं अपने बच्ची के शादी के लिए पैसे जमा करूं, तो हर महीना वो कुछ सेविंग करता है, तो उसकी सेविंग से पता चल रहा है कि कुछ करने वाला है, इस किसी चीज़ के लिए प्रिपेयर हो रहा है। अगर हम अपने बच्चे को अच्छा डॉक्टर अच्छा इंजीनियर बना रहे हैं, तो उसके छोटे स्टैंडर्ड से छोटी क्लास से उसका साइंस और मैथ्स का सब्जेक्ट उसको अच्छा पढ़ाते हैं, ताकि हम प्रिपेयर कर रहे हैं उसको एक अच्छा मैथ्स का जो भी इंजीनियर बनाने के लिए या डॉक्टर बनाने के लिए। यानी कि अपने अमल से पता चल रहा है कि किस चीज़ का प्रिपरेशन हो रहा है। अगर एक बच्चे को हाफिज बना रहे हैं तो शुरू से उसको हिफ्ज़ में लगा देते हैं बचपन से, यानी कि हर चीज़ का पता चल जाता है कि फलाने चीज़ की तैयारी हो रही है। तो क्या हमारे अमल से पता चल रहा है कि ख़यामत की तैयारी हो रही है? हम क्या है, मुनकिर नहीं है, हमको मालूम है क़यामत आने वाली है, हमको खबरों से उठाया जाएगा मालूम है, लेकिन हम क्या है, गफलत में है। तो हमको तैयारी करना चाहिए, हमारे अमल से ज़ाहिर होना चाहिए कि हम क़यामत की इतनी तैयारी कर रहे हैं। तो ये क़यामत का मंजर है, लेकिन उसके बरखिलाफ ये एक मंजर है कि तमाम मखलूक परेशान है, हर दूध पिलाने वाले अपने दूध वाले बच्चे को भूल रही है, और लोग नशे के हालत में नजर आ रहे हैं। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस बयान फरमाते हैं कि जो ला इलाहा इल्लल्लाह वाले हैं इनसे मुख्तलिफ है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं ला इलाहा इल्लल्लाह वालों को देख रहा हूँ कि वो अपनी खबरों से उठ रहे हैं और अपने सरों से मट्टी झाड़ रहे हैं। देखें, एक तरफ ये आलम है कि लोग नशे की हालत में हैं, किसी को किसी का होश नहीं है, और ला इलाहा इल्लल्लाह वालों का ये हाल है, उनको ये भी पता है कि मेरे सर पे मट्टी है, उसको तो साफ कर लूँ। क्या आलम है, ये है ईमान की अहमियत। जहाँ पर लोगों को तकलीफ में है, लोग परेशानी में है, वहाँ पर ला इलाहा इल्लल्लाह वाले कैसे हैं, उनको ये भी एहसास है कि मेरे सर पे मट्टी है, इसको भी झाड़ लूँ। और नशे की हालत में होना, परेशान होना तो बहुत दूर की बात है, उनको अपना ख्याल भी है, अपने कपड़ों का भी ख्याल है, अपने सर पे लगी मिट्टी का भी ख्याल है। तो ये किस वजह से है, क्योंकि वो ईमान वाले, वो ला इलाहा इल्लल्लाह वाले हैं, वो ईमान वाले हैं। ये है ईमान की अहमियत, हमको ईमान की अहमियत का अंदाज़ा नहीं है। अल्लाह ईमान की अहमियत अल्लाह ताला के नज़दीक है, अल्लाह वालों के नज़दीक है, अल्लाह के रसूल के नज़दीक है ईमान वाले की अहमियत। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह तआला फरमाते हैं, अपने बचपन का वाकया बयान फरमाते हैं कि एक दफ़ा बचपन में उनके आपके वालिद मोहतरम ने आपको एक चांदी की अंगूठी, बहुत कीमती अंगूठी तोहफे में दी और आपको पहना है। तो शेख सादी रहमतुल्लाह ने बचपन में घर के बाहर खेल रहे थे, तो वहाँ से एक चोर का गुजर हुआ। उस चोर ने देखा कि बच्चा है, अकेले खेल रहा है और उसके हाथ में कीमती अंगूठी भी है, तो चोर ने चाहा कि वो अंगूठी आपसे ले ले। तो वो शेख सादी रहमतुल्लाह तआला के करीब आया और आपको एक गुड़ का टुकड़ा दिया, तो बोला कि बेटा ये चखो। तो आपने चखा, तो बच्चों को तो मीठी चीज़ पसंद आती है, गुड़ मीठा था, आपको पसंद आया। तो बोला कि बेटा पसंद आया आपको गुड़? तो बोले कि हाँ मेरे को पसंद आया। तो बेटा अब आपके हाथ में जो चीज़ है ना अंगूठी, उसको चखे देखो। तो शेख सादी रहमतुल्लाह ने उसको चखा, तो चांदी की अंगूठी जिसमें तो कोई मज़ा नहीं है। तो चोर कहा कि बेटा ये जो गुड़ है वो अच्छा है कि तुम्हारे हाथ में जो अंगूठी है वो अच्छी है? तो आपने कहा बेशक ये गुड़ जो आपने दिया वो अच्छा है। तो बोला कि बेटा मैं तुमको और थोड़ा गुड़ दे दूंगा, उसके बदले में तुम्हें कोई अंगूठी दे दो। तो आप राजी हो गए, आपने थोड़ा सा गुड़ लिया, गुड़ का टुकड़ा उस चोर से, और अपनी अंगूठी उस चोर को दे दी और आप घर को आ गए। जब शेख सादी रहमतुल्लाह अलैहि ताला के अपने वालिद और शाम में वापस आए, तो आपने देखा कि बच्चे के हाथ में अंगूठी नहीं है। तो आपने दरियाफ्त किया कि बेटा अंगूठी क्या है? तो आपने सारा माजरा सुनाया कि फलाना फलाना शख्स ऐसा आया था, शख्स लेके गया। तो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैहि ताला के वालिद मोहतरम ने फरमाया, बेटा ये अंगूठी बहुत कीमती चीज़ है, इसके बदले में हम बहुत सारा गुड़ खरीद सकते थे, लेकिन तुम छोटे हो, तुमको ये अंगूठी की कीमत का अंदाज़ा नहीं है। लेकिन बेटा शेख सादी एक बात याद रखना कि तुम्हारे पास एक और कीमती चीज़ है जिसको चुराने के लिए भी चोर आएंगे और जिसके बदले में तुमसे कुछ देने का वादा भी करेंगे, लेकिन बेटा शेख सादी कभी भी वो चीज़ किसी को ना देना। तो शेख सादी रहमतुल्लाह तआला ने फरमाया कि ऐ वालिद मोहतरम, मुझे बताइए कि वो जो कीमती चीज़ मेरे पास है वो क्या है, और उसको चुराने के लिए कौन आएंगे और उसके बदले में क्या देने का वादा करेंगे? तो आपके वालिद मोहतरम ने फरमाया कि बेटा शेख सादी, तुम्हारे पास जो कीमती चीज़ है वो तुम्हारा ईमान है, और उसको चुराने के लिए जो आएगा वो शैतान है, और जो चीज़ देने का झूठा वादा करेगा वो देने से कहेगा लेकिन झूठा वादा जो करेगा वो दुनिया है। तो हमारे पास जो कीमती चीज़ है वो ईमान है, और उसका चोर मौजूद है। जैसा आप फैजल साहब ने फरमाया कि बचपन से चोर लगा, शैतान लगा हुआ है हमारे पीछे हमारे ईमान को चुराने के लिए। तो हमारे पास जो कीमती चीज़ है वो ईमान है, उसका चुराने वाला जो है वो शैतान है, और झूठा वादा जो देने का चीज़ करेगा ईमान के बदले में वो दुनिया है। दुनिया मिलेगी तो नहीं, लेकिन ईमान चला जाएगा, उसकी बात पर हम करेंगे। तो पता क्या चला कि
ईमान वाला ईमान जो है अल्लाह अल्लाह के नज़दीक भी अहमियत का हामिल है, अल्लाह के रसूल के नज़दीक भी ईमान अहमियत का हामिल है, अल्लाह वालों के नज़दीक भी अहमियत का हामिल है। क्योंकि जो चीज़ सबसे ज़्यादा कीमती होती है उसकी उतनी ज़्यादा हिफाजत की जाती है। हम जो है ना चप्पल कहाँ छोड़ते हैं, घर के बाहर घर के सहन में छोड़ते हैं, और सोना कहाँ रखते हैं, कमरे में अलमारी के अंदर रखते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास चप्पल की उतनी अहमियत नहीं है जितनी सोने की अहमियत है। तो उसी तरह जिस चीज़ की ज़्यादा अहमियत होती है उसकी उतनी हिफाजत की जाती है। अगर हमारे पास ईमान की अहमियत होती तो हम उसकी हिफाजत करते हैं। क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सहाबा इकराम को कि अपने ईमान की तजदीद क्या करो। तो सहाबा इकराम ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ईमान की तजदीद किस तरह करें, तो आपने फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह के जरिए अपने ईमान की तजदीद किया। हम जैसा खुतबे मसनून में हर खतीब जब यहाँ पर बैठता है तो क्या कहता है एक जुमला कि तजदीद ईमान के लिए अल्लाह ताला ने हमें यहाँ जमा फरमाया। तो ये अल्लाह ताला के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पे हम अमल कर रहे हैं, ईमान की तजदीद करें, सहाबा इकराम की सुन्नत पे अमल करें, ईमान की तजदीद करें। यानी कि जब सहाबा इकराम जैसे अशख़ास को ईमान की तजदीद की ज़रूरत है, नबी अम्बिया अलैहिस्सलाम के बाद अगर किसी का ईमान सर बुलंद है, आला ईमान है, वो सहाबा इकराम का है, जब उनको ईमान की तजदीद की ज़रूरत पड़ रही तो हम जैसे लोगों क्यों ना पड़े। अगर हम कहेंगे कि भाई हम तो मुसलमान के घर में पैदा हुए, हम ला इलाहा का जिक्र भी करते हैं 100 बार हर दिन में, नमाज भी पढ़ते हैं, जिक्र भी करते हैं, ईमान वालों की सोबत में उठते बैठते हैं, तो हमारे को क्या ज़रूरत है। तो जब सहाबा इकराम को ज़रूरत पड़ सकती है, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम को फरमा रहे हैं कि अपने ईमान की तजदीद करो, तो हमको कितनी ज़रूरत है। जिस माहौल में हम जी रहे हैं उसमें तो हमको बहुत शिद्दत के साथ ईमान की तजदीद की ज़रूरत है। तो ईमान एक ऐसी चीज़ नहीं है कि बस विरासत में मिल गई और बस महफूज हो गई। इसको चुराने के लिए चोर आता है, शैतान इसके पीछे लगा हुआ चुराने के लिए। तमाम जिंदगी भर कोशिश करता है शैतान अपने हमसे हमारे ईमान चुराने के लिए, हत्ता के आखिरी वक्त में भी कोशिश करता है। जब नजा का वक्त आता है ना तब भी कोशिश करता, तब तक वो हथियार नहीं डालता, जब तक जान ना निकल जाए हमारी तब तक कोशिश करता है, और हम इतने गाफिल हैं। अल्लाह ताला सूरह वाक़िअ में फरमाता है फलौला इज़ा बलगतिल हुलकुम व अंतुम हीना इज़िन तंज़ुरून व नहनु अक़रबु इलैहिम मिनकुम वलाकिन ला तुबसिरून, कि जब नज़ा का वक्त होता है, जब जान हलक में आ जाती है, जब तुम अपने मतलब अल्लाह ताला एक मंजरकशी कर रहा है पर कि एक रिश्तेदार मर रहा है, तो उसके तमाम लोग क्या उसके करीब रहते हैं, देख रहे हैं नज़ा का वक्त है, इसकी जान निकल रही है, लेकिन अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, तुम जो नज़दीक हो अपने मरने वाले से उससे करीब हम हैं उसके। यानी कि मरने वाला जो है उसके अतराफ जो रिश्तेदार खड़े हैं उसके नज़दीक, उनसे करीब कौन है मरने वाले के, अल्लाह ताला है। वो नहनु अक़रबु इलैही मिनकुम वला किल्ला तुबसिरून, लेकिन तुम देख नहीं सकते कितने करीब है अल्लाह ताला। अल्लाह ताला मुसलमान की शहादत से ज़्यादा करीब। लेकिन एहसास होना, अगर हमको ज़िंदगी भर एहसास हुआ कि अल्लाह ताला हमारे करीब है, अगर हमने अल्लाह ताला को अपने दिल में बिठा के रखा, अपने अल्लाह ताला को हमने अपने दिल में मौजूद रखा, तो आखिरी वक्त में भी हम अल्लाह ताला को अपने करीब पाएंगे इंशाल्लाह। लेकिन अगर हमने गफलत में रहे जिंदगी में, तो आखिरी वक्त में भी किसको करीब देखेंगे, शैतान को करीब देखेंगे। हालांकि अल्लाह ताला फरमा रहा है मैं करीब हूं, लेकिन हम देख नहीं सकते। क्यों? क्योंकि हमने जिंदगी भर अल्लाह ताला को अपने करीब नहीं देखा, तो नज़ा के वक्त भी नहीं दे सकते। तो ईमान ये अहमियत है, अगर हम जिंदगी भर ईमान की अहमियत का अंदाजा लगाएं, उसकी अहमियत में जुस्तजू करते रहें, उसकी हिफाजत की जुस्तजू करते रहें, तो आखिरत में अल्लाह ताला उस जुस्तजू के सदके तुफे में हिदायत देगा कि ईमान पे खात्मा होने। लेकिन अगर हम जिंदगी भर गफलत में रहे ईमान के ताल्लुक से, तो आखिरत में जब नज़ा का वक्त आ गया उस वक्त भी हम गफलत में रहें। तो हमको ईमान की अहमियत का अंदाज़ा लगाना चाहिए। देखिए, इस्लाम एक ऐसा मज़हब है जो तकरीबन मतलब ज़्यादा से ज़्यादा अपनाया जाने वाला मज़हब है, लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस्लाम कबूल कर रहे हैं। लेकिन ये वन वे ट्रैफिक नहीं है, ऐसा नहीं है कि मतलब लोग इस्लाम में आ रहे हैं तो बस आ गए और वापस नहीं जा सकते। टू वे ट्रैफिक है, जैसा लोग कुफ से इस्लाम में आ रहे हैं वैसे इस्लाम से लोग खारिज भी हो सकते हैं। ये गारंटी कोई नहीं दे सकता कि मतलब मैं मुसलमान हूं तो मुसलमान ही मरूंगा। हत्ता कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ईमान पे खात्मे के लिए अल्लाह ताला से दुआ करते थे। आपका ईमान क्या है? खुद अल्लाह ताला आपके ईमान की गवाही दे रहा है, लेकिन दुआ करते थे। दुआ करने का मकसद क्या था कि अपने उम्मत को बताएं कि ईमान की यह अहमियत है कि हमेशा ईमान की हिफाजत के लिए दुआ करते हो। तो ये क्या है, ये वन वे ट्रैफिक नहीं है, ईमान कभी भी जा सकता है किसी के पास। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहि सलाम की औलाद को चार तरीकों से पैदा किया, चार तरीकों पे पैदा किया, यानी कि चार तरीके के लोग हैं। एक वो है जो मुसलमान के घर में पैदा होते हैं, ईमान के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह ईमान पे उनकी मौत हो जाती है।
अल्लाह का शुक्र है कि हमको अल्लाह ताला ने मुसलमान घर पे पैदा फरमाया। अल्लाह से दुआ है कि हमको ईमान पे कायम रखे और हमारा खाते वहाँ पे ईमान पे। ये खुशनसीब कैटेगरी पहले कैटेगरी। दूसरे लोग ऐसे हैं जो काफिर के घर में पैदा होते हैं, काफिर नहीं पैदा होते, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया हर बच्चा फितरत इस्लाम पे पैदा होता है लेकिन उसके वालिद ने उसको मुशरिक नसारा या यहूदी बना देते हैं। तो हर बच्चा फितरत इस्लाम पे पैदा होता है लेकिन किसी कोई कोई काफिर के घर में पैदा होता है तो उसके वालिद ने उसको क्या करते हैं, कुफ्र में मुबतला कर देते हैं। तो दूसरी कैटेगरी किसकी है, जो काफिर के घर में पैदा होते हैं कुफ्र पे ही जिंदगी गुजारते हैं और कुफ्र पे भी उनकी मौत हो जाती है, ये दूसरी कैटेगरी। तीसरी कैटेगरी खुशनसीब लोगों की ऐसी है जो कुफ्र में पैदा तो होते हैं, काफिर के घर में पैदा होते हैं, कुफ्र में जिंदगी भी गुजर जाती तकरीबन, लेकिन आखिरी वक्त में अल्लाह का करम हो जाता है उन पर कि वो इस्लाम कबूल कर लेते हैं। ऐसे कई केसेस हैं, आप देख लें यूट्यूब पर देख लें कि जो लोग कन्वर्ट होते हैं, बस लोग तो मतलब जिंदगी के चंद मिनट पहले कन्वर्ट हो गए इस्लाम पे और उनकी मौत होती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ऐसे लोग भी हैं खुशनसीब लोग। और चौथी कैटेगरी किसकी है कि बदनसीब लोग हैं वो जो मुसलमान के घर में पैदा तो होते हैं, जिंदगी इस्लाम पे गुजरती है लेकिन खातिमा ईमान पे नहीं होता। तो ऐसे लोग हैं, यानी क्यों, क्योंकि शैतान मौजूद है भटकाने के लिए आखिरी वक्त में भी। तो वैसी कैटेगरी से बचने के लिए हमको क्या करना चाहिए, ईमान पे अमल करना चाहिए, क्योंकि ईमान की तजदीद करना जरूरी है। ला इलाह के जरिए ईमान की तजदीद करना जरूरी है। सहाबा इकराम को फरमाया गया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला इलाह के जरिए अपने ईमान की तजदीद करो। तो हमको भी क्या है, इस माहौल में अपने ईमान की तजदीद की जरूरत है। अगर हम गाफिल रहेंगे, इस जो हमारे पास जो कीमती शय है वो ईमान है, अगर हम उससे गाफिल रहेंगे, उसकी फिक्रमंद नहीं रहेंगे, उसकी हिफाजत में लगे हुए नहीं रहेंगे, तो फिर हम खुदा ना खास्ता ऐसा ना हो जाए कि हमारी खाते में हमारी जो मौत है वो ईमान पे ना। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला ने हमें जो ईमान की दौलत अता फरमाई, उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, उसकी हिफाजत की तौफीक अता फरमाए, हमारा खातिमा ईमान पे फरमाए। वास्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इन्ना अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अला नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله